संसद में फिर उठेगी आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय वृद्धि की आवाज। आंगनबाड़ी सेविकाओं को 26,000 रुपए, सहायिकाओं को 15,000 रुपए मानदेय देने को लेकर बनाएंगे सरकार पर दबाव। नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, स्वागत है आप सभी का हमारी आज की इस बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और खास वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आप सभी को आंगनबाड़ी से जुड़ी दो महत्वपूर्ण खबरें दिखाने वाले हैं, जिसमें से एक खबर आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय वृद्धि की आवाज को एक बार फिर से संसद में उठाने की खबर है। वहीं दूसरी जो खबर है वो आंगनबाड़ी बहनों के वेतन वृद्धि के संबंध में एक विधेयक पास करने के संबंध में खबर वायरल हो रही है। उसके संबंध में आपको पूरी सच्चाई बताएंगे, तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, तो प्लीज वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको जो वायरल खबर है, जो आंगनबाड़ी बहनों के वेतन वृद्धि को लेकर विधेयक पास करने के संबंध में खबर है, उसकी सच्चाई आपको बता देते हैं। उसके बाद आपको संसद में आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय वृद्धि की जो आवाज उठाई जाने की खबर है उसको भी दिखाएंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। जो वायरल खबर है वो कुछ इस तरीके से है। तमाम आंगनबाड़ी बहनों के द्वारा पहले ग्रुपों में भेजा गया, उसके बाद पर्सनल भी हमारे पास कई बार ये वीडियो की लिंक भेजी गई। उसके बाद हमने इसकी जांच पड़ताल की, जाना कि क्या सही है क्या गलत, क्योंकि लगातार सबको एक एक करके जवाब दे पाना, सबको समझा पाना कि खबर सच है या झूठ है, ये हमें थोड़ा सा मुश्किल लगा। इसलिए हमने सोचा कि वीडियो में ही बता दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आंगनबाड़ी बहनें इसके बारे में अवेयर हो सकें। खबर देख सकते हैं कि 65 लाख बहनों को मानदेय वृद्धि का तोहफा। लिखा गया है कि आशा, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, रसोई, ममता मिलेगा 3 गुना मानदेय, वित्त मंत्री की हरी झंडी। इस तरीके का जो थंबनेल है वो है इस खबर में। जब इस खबर को हमने इस लिंक पर, जो नीचे दिया गया लिंक है, इस पर हमने क्लिक किया तो हम खबर पे गए। खबर ये पूरी डिटेल से है, इसके बारे में हम आपको पूरी पढ़ के खबर नहीं बताएंगे, लेकिन जो मुख्य मुख्य बातें हैं थंबनेल आपने देख ही लिया। उसके बाद लिखा गया है कि आशा आंगनबाड़ी न्यू वेजेस, प्रधानमंत्री मोदी जी ने दे दी है बड़ी खुशखबरी। संसद में आशा और आंगनबाड़ी के नए वेतनमान विधेयक को मंजूरी दे दी गई है। यानी कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी और आशा बहनों के नए वेतनमान को लेकर एक विधेयक पास किया गया, जिसको लेकर मंजूरी दी गई है। अब इसमें कितनी सच्चाई है पहले खबर को पढ़ लेते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं। यहाँ पर तमाम बड़ी बड़ी बातें लिखी गई हैं कि आंगनबाड़ी बहनों के वेतन के संबंध में जो है वो मंजूरी दे दी गई है। पहले उसके बाद आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं क्या है उसके बारे में बताया गया है। इस विधेयक में क्या है पहले उसको देख लीजिए। लिखा गया है कि नए वेतनमान विधेयक की जो मुख्य बातें हैं वो ये हैं। एक तरफ विधेयक का नाम है, यहाँ पर लाभार्थी, उसके बाद आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का वेतन सुधार विधेयक के नाम से इसको पास किया गया है, ऐसा इस खबर के द्वारा बताया जा रहा है। उसके बाद लिखा गया है देश भर की आंगनबाड़ी आशा कार्यकर्ताओं के मौजूदा वेतन से लगभग 50% तक की बढ़ोतरी की बात की गई। साथ ही साथ यह भी लिखा गया है कि 1 अप्रैल 2025 से इसको लागू कर दिया जाएगा, यानी कि सभी आंगनबाड़ी आशा बहनों को वेतन बढ़कर मिलने लगेगा। अब उसके बाद यहाँ पर वेतन वृद्धि के बारे में भी बताया गया है कि कितना, कहाँ पर क्या मानदेय वेतन बढ़ाया गया। तो लिखा गया आशा कार्यकर्ताओं का वर्तमान जो है 2,000 से 4,000 रुपये है, उससे बढ़ाकर 4,000 से 6,000 रुपये हो जाएगा। उसके बाद आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को वर्तमान में जो 3 से 5,000 रुपये मिलता है, उसको बढ़ाकर 5 से 7,500 रुपये किया जाएगा। वहीं आंगनबाड़ी सहायिकाओं को 1,500 से 2,500 जो मिलता है उसके बढ़ाकर 3,000 से 4,500 रुपये किया जाएगा। इसके अलावा उनको प्रोत्साहन राशि वगैरह भी दिया जाएगा। इस तरीके की पूरी खबर है, लंबी चौड़ी खबर है, और न केवल एक वेबसाइट पर, इसके अलावा तमाम और भी वेबसाइटों में ये खबरें प्रकाशित की गई हैं। फिर हमने इसके बारे में जांच की, पड़ताल की, क्योंकि हाल फिलहाल में आपको बता दें कि कोई संसद का सत्र नहीं चल रहा है। तो संसद का जब तक सत्र नहीं चलेगा तब तक उसको लेकर कोई विधेयक भी पास नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पर विधेयक पास होने की बात हो रही है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये खबर झूठी है। इसके बाद हमने जितने भी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं, जो ICDS की वेबसाइट है, चाहे वो स्वास्थ्य विभाग की वेबसाइट है, उन पर भी हमने देखा। इसके अलावा जितने भी ऑफिशियल लोग हैं, चाहे वो मोदी जी हो, चाहे मंत्रिमंडल हो, सभी के ट्विटर हैंडल को तलाशा हमने, कहीं पर भी इस प्रकार की कोई भी जानकारी हमें नहीं मिली। इससे ये साफ हो जाता है कि ये जो खबर वायरल की जा रही है लगातार, हम आपको बता दें कि कम से कम 50 से 60 बार हमारे पास ये मैसेज आ चुका है और पूछा जा चुका है कि क्या ये भैया ये खबर सच है, क्या सच में 1 अप्रैल 2025 से नया वेतन लागू हो जाएगा। और हम सभी को जवाब देते देते थक चुके हैं। इसलिए फाइनली आज हमने सोचा कि इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को अवेयर कर दें कि इस प्रकार की कोई भी खबर नहीं है, इस प्रकार का कोई भी विधेयक पास नहीं हुआ है। और जो लोग भी इस तरीके की अफवाहें फैला रहे हैं उनसे निवेदन है कि प्लीज़ हमारी आंगनबाड़ी आशा बहनों के भावनाओं के साथ खिलवाड़ मत कीजिए, क्योंकि ये आंगनबाड़ी बहनें वैसे ही परेशान हैं, सरकार की नीतियों से ही परेशान हैं। लेकिन अगर आप लोग इस तरीके की फर्जी खबरें लेकर आएंगे तो निश्चित रूप से हमारी आंगनबाड़ी बहनें इससे प्रभावित होंगी, आशा बहनें इससे प्रभावित होंगी, क्योंकि तमाम न्यूज़ जो चैनल हैं
वो तो इस तरीके की खबरें दिखा ही रहे हैं लगातार। रोज कभी आप देखेंगे 26,000, कभी 25,000, कभी 10,000, कभी 15,000, रोज इस प्रकार का वेतन वृद्धि करते रहते हैं। रोज उनका रोस्टर पास होता है, रोज उनके संसद में पास होता है प्रस्ताव। लेकिन आप सभी को पता होना चाहिए कि इस तरीके की कोई खबर नहीं है। हम अपने चैनल के माध्यम से रोजाना आपको अपडेट करते रहते हैं। अगर कहीं पर किसी भी राज्य में किसी भी प्रकार की मानदेय वृद्धि होती है या फिर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई अगर पक्ष में फैसला आता है, कुछ भी ऐसी जानकारी होती है तो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाने का प्रयास करते हैं। इसके अलावा कुछ और भी चैनल है, हम ये नहीं करें कि केवल हम ही ऐसी खबरें, अच्छी खबरें देते हैं, सही खबरें देते हैं। कई और ऐसे चैनल हैं जो ऑथेंटिक खबरें देते हैं। आप लोग केवल ऑथेंटिक खबरों वाले चैनलों को देखिए, तमाम जो फर्जी चैनल हैं उनको आप बाइकआउट करिए, तभी जाकर ये लोग वीडियो बनाना बंद करेंगे। अब आइए आज की संसद के संबंध में जो खबर है उसके बारे में आपको बताते हैं। संसद के संबंध में एक महत्वपूर्ण खबर देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए कि सदन में उठाई जाएगी सेविका को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने की मांग। तो ये किसके द्वारा उठाई जाएगी, क्या बातें हैं इस खबर में, आइए पूरी खबर को आपको विस्तार से बताते हैं। पहले स्पष्ट कर दें कि अभी संसद का सत्र चल नहीं रहा है, जब चलेगा तब उठाई जाएगी। तो आखिर ये बातें किसके द्वारा की गई उसके बारे में भी जान लेते हैं और उनका इतिहास क्या रहा है उसके बारे में भी जानेंगे। तो ये देख सकते हैं, ये खबर प्रकाशित की गई है औरंगाबाद यानी कि बेसिकली बिहार में ये खबर प्रकाशित की गई है। बिहार राज्य आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन के माध्यम से जो है जिला शाखा के तत्वाधान में रविवार को औरंगाबाद के कलेक्ट्रेट स्थित अनुग्रह नगर भवन में जो है आंगनबाड़ी बहनों का सम्मेलन हुआ था। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में औरंगाबाद के सांसद अभय कुमार सिन्हा और काराकट के सांसद रामराज सिंह शामिल हुए थे। यानी कि 2 सांसद जो हैं वो इसमें शामिल हुए थे। ये सांसद किस पार्टी से हैं उसके बारे में भी आप सभी को पता होना चाहिए। ये शायद आरजेडी और जो कम्युनिस्ट पार्टी है उनके सांसद हैं, जो कि बिहार में इससे पहले शासन में थी। उन्होंने क्या कुछ किया है आंगनबाड़ी बहनों के साथ, ये बातें किसी से छिपी नहीं है, इसको भी आपके दिमाग में रहना चाहिए। लिखा गया कार्यक्रम की अध्यक्षता जिलाध्यक्ष बसंती देवी ने की, वहीं संचालन प्रवक्ता शिव कुमार राम ने की। मुख्य अतिथि के रूप में संघ की राष्ट्रीय महासचिव MLC शशि यादव, इसके अलावा प्रदेश अध्यक्ष कुमारी रंजना यादव भी शामिल रही। यहाँ पर जो मांग की जाएगी वो क्या है कि सेविकाओं को 26,000 रुपये और सहायिकाओं को 15,000 रुपये वेतन दिया जाए। मानदेय काफ़ी कम मिलता है उनको, अलग से उनको प्रोत्साहन राशि भी दी जानी चाहिए, ऐसा कहना है प्रदेश अध्यक्ष का। तो इस तरीके की बात यहाँ पर की गई है। बताया गया है कि औरंगाबाद के जो सांसद थे उन्होंने कहा कि सेविका सहायिकाओं की मांग उचित है, सरकार को इस पर कार्रवाई करनी चाहिए। वह उनकी मांगों को लेकर सदन में आवाज़ उठाएंगे और कहा है कि सरकार उन्हें सरकारी कर्मचारी का दर्जा दे। जितना काम आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सेविकाओं से लिया जाता है उतना मानदेय उन्हें नहीं मिलता है। काराकट के सांसद ने भी कहा कि उनकी मांगों का समर्थन किया उन्होंने और कहा कि उनकी मांगों के साथ मजबूती से वे खड़े हैं और इस सरकार से केवल भेदभाव की रवैया अपनाया जा रहा है। वो सदन में यानी कि संसद भवन में आंगनबाड़ी बहनों को 26,000 रुपये और आंगनबाड़ी जो सहायिकाएं हैं उनको 15,000 रुपये वेतन देने के संबंध में संसद में आवाज़ उठाएंगे और सरकार के ऊपर दबाव बनाएंगे कि उनको ये धनराशि दी जाए, वेतन दिया जाए, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनें जितना कार्य करती हैं उसके हिसाब से उनको वेतन उतना मानदेय नहीं दिया जाता। यहाँ पर एक बात तो सच है कि जो बातें वो कह रहे हैं कि आंगनबाड़ी बहनों से जितना काम लिया जाता है वो सही बात है। कितना काम लिया जाता है कि उनके बराबर उनको वेतन बिल्कुल भी नहीं दिया जाता, किसी भी राज्य की बात कर ले। लेकिन सच्चाई ये है कि ये जो सांसद हैं आरजेडी के, उन्हीं की सरकार, इसके साथ जो कम्युनिस्ट पार्टी है उन्हीं की सरकार थी, सब गठबंधन की सरकार थी। जो तेजस्वी यादव जी जो उप मुख्यमंत्री थे, तभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं लगभग 2 महीने तक सड़कों पर उतरी थी। और तब आंगनबाड़ी बहनों को तेजस्वी यादव जी की जब बर्थडे था, जन्मदिन था, तब आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं उनके दरवाजे पे गई थी। तो वहाँ पर उनके ऊपर किस तरीके का लाठीचार्ज किया गया था, किस तरीके से बर्बरता से पुलिस के द्वारा उनके ऊपर प्रताड़ना दी गई थी, ये बात भी किसी से छिपी नहीं है और न ही आंगनबाड़ी बहनें इसको अपनी ज़िंदगी भर भूल पाएंगी। उस समय भी हमने कहा था कि तेजस्वी यादव जी के ये जन्मदिन को आंगनबाड़ी बहनें कभी भी नहीं भूलेंगी। तो उन्हीं के सांसद हैं, जब सरकार में होते हैं, जब ये नेता सरकार में होते हैं तो आंगनबाड़ी बहनों की बात क्यों नहीं करते? तब ये लोग न तो कोई विधेयक पास करते हैं, न तो कोई मानदेय वृद्धि करते हैं, और जब मानदेय वृद्धि करते हैं तो 100, 200, 500, 300 रुपये की वृद्धि करते हैं। लेकिन जब ये विपक्ष में होते हैं, जहाँ पर भी विपक्ष में होते हैं, तब आंगनबाड़ी बहनों के लिए लंबी लंबी बातें करते हैं कि उनको 26,000 वेतन दे देंगे, 15,000 वेतन दे देंगे। अरे कम से कम अपने राज्य में जहाँ पर आपका शासन था वहाँ पर ही मानदेय बढ़ा दिए होते, तब इससे पता चलता कि आप सच में आंगनबाड़ी बहनों के लिए कुछ करना चाहते हैं। तब जाकर आप अगर केंद्र में आवाज़ उठाते तो निश्चित रूप से ये ज़्यादा मजबूत होता।
हालांकि हम इनकी इस बात का समर्थन करते हैं कि ये आवाज़ उठाएंगे। आवाज़ उठाने से कहीं ना कहीं आंगनबाड़ी बहनों की आवाज़ को, उनकी मांगों को मजबूती मिलती है। आवाज़ उठाने का ही नतीजा है कि पूरे देश की हर एक सरकार को पता है कि आंगनबाड़ी बहनों की स्थिति क्या है। जब कोई भी मैनिफेस्टो जारी किया जाता है, किसी भी राज्य का चुनाव होता है, चाहे केंद्र का चुनाव होता है, तो आंगनबाड़ी बहनों को, आशा बहनों को उसमें तवज्जो दी जाती है, उनके मानदेय की बातें की जाती है। तो ये उसी का नतीजा है। कई राज्यों में आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय को बेहतर किया भी गया है। तो संसद में तो आवाज़ उठाई जानी चाहिए, लेकिन संसद में उठाए जाने के साथ साथ जो है वो जहां पर जिस पार्टी की सरकार है उस पार्टी को भी आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय को बढ़ाना चाहिए। इन दोनों ही खबरों के विषय में आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही साथ एक बात और आपसे कहना चाहेंगे कि जो पहली खबर हमने आपको दिखाई, उस तरीके की खबरें जब भी वायरल हों तो पहले उसकी सच्चाई का जांच करें, उसमें क्या सच्चाई, कितनी सच्चाई है, उसके बाद ही इस पर अपनी प्रतिक्रिया दिया करिए। क्योंकि हमने देखा है ग्रुप में भी कि काफ़ी भाई बहन जो हैं इससे काफ़ी खुश नज़र आ रहे थे, लेकिन सच्चाई कुछ और है। ये खबर पूर्णतः हमने देखा, जहां तक पड़ताल की है वो फर्जी निकली है। तो प्लीज़ आप लोगों ऐसे अफवाहों में नहीं आना है। और सरकार के बारे में भी आपको पता है कि सरकार इतनी आसानी से आंगनबाड़ी बहनों के लिए इतना बड़ा विधेयक तो पास नहीं करेगी। अगर इतना बड़ा विधेयक पास होगी तो उसको लेकर पहले सदन में चर्चा जरूर की जाएगी, और चर्चा की जाएगी तो उसकी वीडियो आप तक जरूर पहुँचेगी। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी वीडियो आपके लिए काम की रही होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, और आगे भी आंगनबाड़ी से जुड़ी महत्वपूर्ण खबरों को पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे अपनी नई वीडियो में कुछ और भी महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।